Welcome friends. In our previous part, we have discussed about the sleeve bearings, okay, axial load bearing or the thrust bearing. Now we are going to discuss about the radial load bearing, which is also known as journal bearing, okay. So what is the meaning of a journal? Journal is basically the portion of the shaft which lies inside the bearing, okay. So for example, if I am having this shaft over here, okay, and I support this with the help of a bearing in the radial direction, okay. तो रेडियल डायरेक्शन में मैंने यहाँ पे एक बियरिंग इस पर लगाया हुआ है, ठीक है. तो दिस इज माय बियरिंग, राइट. नाउ द पोर्शन विच लाइज इनसाइड द बियरिंग, मीनिंग द पोर्शन फ्रॉम हेयर टिल हेयर, दिस पोर्शन विल बी नोन एज जर्नल, ओके. एंड इट विल बी हैविंग सम लेंथ एल एंड मे बी द डायमीटर डी ओवर हेयर, ओके. सो बेस्ड अपॉन द जर्नल टाइप, द रेडियल लोड बियरिंग्स कैन बी डिवाइडेड इंटू थ्री मेन कैटेगरीज, ओके. So category one is full journal bearing. What do we mean by a full journal bearing? Full journal bearing means the journal is covering the shaft fully, okay. The shaft can be covered fully by the journal, okay. तो ये कैसा दिखेगा दिखने में, अगर हम इसका एक साइड व्यू बना के देखेंगे तो we will realize that it, if this is my shaft, okay, ये अपना shaft है. तो shaft के ऊपर totally covered in 360 degree we are going to have the bearing over here, okay. So if this type of bearing I am using, which is totally covering the shaft in whole round, it will be known as my full bearing, full journal bearing, okay. यहाँ पे जो theta मतलब 360 degrees तक जा रहा है, 0 to 360 degree उसको cover कर रहा है. Then other जो इसका classification है, that will be partial journal bearing. ओके, पार्शियल जेबी. तो पार्शियल जर्नल बियरिंग कैसा दिखेगा, मीन्स द कवरिंग इज नॉट कम्प्लीट, राइट. तो इफ दिस इज माई साफ्ट फॉर एग्जाम्पल, ओके, अगर ये मेरा साफ्ट है तो यहाँ पे द जर्नल वुड बी कवरिंग ओनली ए पार्ट ऑफ इट, ठीक है. तो मे बी दिस इज गोइंग टू बी माई जर्नल सपोर्ट, ओके. तो आई एम सपोर्टिंग द ओनली लोअर हाफ ऑफ द बियरिंग या फिर टू सम एंगल, उसका जो एंगल होगा वो दैट कैन बी डिफाइंड, राइट. तो लेट से थीटा इज इक्वल टू 120 डिग्रीज, तो आई एम सपोर्टिंग द शाफ्ट ऑन ए एंगल ऑफ 120 डिग्रीज ओनली. एंड दिस इज व्हेन दिस कैन बी यूज इन केस देर इज द रेडियल लोड ओनली इन डाउनवर्ड डायरेक्शन. इफ देर इज नो अपवर्ड डायरेक्शन रेडियल लोड, आई कैन यूज द पार्शियल जर्नल बियरिंग, ओके. सो व्हेन एवर द रेडियल लोड इज एक्टिंग इन one direction only, radial load in one direction only, okay. That is what we mean by a partial journal bearing. Then there is a third classification also, and that will be known as fitted journal bearing, okay. What do we mean by fitted journal bearing? So fitted journal bearing and these normal journal bearing that we have discussed above, the only difference here is in case of a fitted bearing, there will be no clearance between the bearing dia and the shaft dia, okay. So both of them are going to be same only. So here the bearing dia will be equal to shaft dia, which means basically we are having a clearance of zero clearance between the bearing and the this shaft, okay. So that will be known as our fitted journal bearing, okay. And the fitted journal bearing can also be either full journal bearing or a partial journal bearing, depending upon till what portion we have used it, ठीक है. तो जो अपन ने यहाँ पे बात किया था नॉर्मल में, यहाँ पे देर इज गोइंग टू बी सम डाया, ओके, सम क्लियरेंस इज गोइंग टू बी देर, यानी कि बियरिंग का जो डाया होगा दैट विल बी मोर देन अपना सॉफ्ट डाया. तो ये जो कंडीशन जब होगी दैट विल बी नॉर्मल, आइदर वी विल कॉल इट एज फुल जर्नल बियरिंग और ए पार्शियल जर्नल बियरिंग. अगर वहाँ पे कोई क्लियरेंस नहीं है दोनों के बीच में, देन इट विल बी नोन एज ए फिटेड जर्नल बियरिंग, ठीक है. सो दैट मच इज द बेसिक अबाउट जर्नल बियरिंग्स, ओके. तो यहाँ पे जो अपने डायग्राम बनाया, द ब्लैक कलर दैट इज अवर साफ्ट, ओके. ये हम लोग यहाँ पे साफ्ट की बात कर रहे हैं, जो कि अंदर भी अगर हम लोग इसका साइड व्यू देखेंगे तो दिस इज माई साफ्ट इन साइड, राइट. और साफ्ट का कुछ ना कुछ डायमीटर होगा, ओके. तो लेट्स से साफ्ट इज हैविंग ए डायमीटर ऑफ कैपिटल डी, ओके. देन देर इज सम डायमीटर फॉर द बियरिंग ऑल्सो, ओके. तो बियरिंग का कुछ डायमीटर होगा, दैट इज गोइंग टू बी डिफरेंट देन साफ्ट इफ इट इज केस ऑफ ए नॉर्मल बियरिंग. अगर फिटेड है तो दोनों के दोनों सेम हो जाएंगे, ओके. सो दिस डायमीटर इज अवर
bearing diameter, the D1, in those red color mein jo yahan pe show kiya gaya hai, that is our bearing hai basically, theek hai. So the length of journal would be the length that is covered by the bearing. So this is going to be L, which will be known as the length of journal, theek hai. To yahan pe jo basic cheeze ho jati hai apni, if I can say ki jo diameter of shaft hai uske respect mein apni radius hogi r, and diameter of bearing ke respect mein apni radius hogi, that will be r1. And using these two values r and r1, we define something known as radial clearance. Okay, so c1 is my radial clearance, and radial clearance ki agar main definition ki baat karu, so this is going to be equal to r1 minus r. Okay, at the same time I can define something known as diametrical clearance also, right? So let's say c is my diametrical clearance. Diametrical clearance yani ki d1 minus d hai. This can also be represented by twice of r1 minus r, yani ki this is equal to 2c1. So apna basic jo diametrical clearance and radial clearance ke beech mein ye ek relation aa jata hai. So in our questions we will either be using the diametrical clearance or we will be using radial clearance. So wahan pe is cheez ka thodi sa dhyan rakhna padega ki question mein kaun sa diya gaya hai and kaun sa apne ko use karna hai. That is going to be very useful in case of Sommerfeld number. Theek hai, to Sommerfeld ke jo questions honge wahan pe ye cheez kafi zyada apne ko useful hogi, kafi zyada affect karegi. Okay, now journal bearing is a sliding contact radial bearing generally operated with hydrodynamic lubrication. Okay, so when we say it is generally operated with hydrodynamic lubrication, so what exactly do we mean by a hydrodynamic lubrication? Okay, so now let's talk about the hydrodynamic condition. Exactly hum log kya kar rahe hain, hydrodynamic ka meaning kya hai. Okay, so pehla apna case hai which is the stationary case. Theek hai, to yahan pe hum log ye assume karke chal rahe hain that n is equal to zero, there is no RPM in the shaft is here basically, so that shaft is going to get rested on the bottom. Okay, aur yahan pe jo bhi hamara shaft ka agar ek W lag raha hoga to uske respect mein hamara bearing ke upar bhi ek reaction aayega, simply ek vertical reaction is going to be there on the same vertical axis which will be passing through the center of both of them, and there will be no frictional forces, if it no frictional losses, because there is no rotation in this particular case. Okay, so I can say that whatever is the pressure of lubricant between the shaft and bearing, that P atmospheric is P is equal to P atmospheric, means my lubricant is at the atmospheric pressure, and the frictional reaction, that FR, is zero. There is no frictional reaction. Now if I start rotating my shaft, okay, and if I increase the RPM of the shaft, so let's say I am giving it a N2 which is more than N1, or basically some RPM I am giving to it in the clockwise direction. Okay, so because of that lower RPM, the shaft will try to jump onto the bearing on the राइट हैंड साइड. ओके, तो ये अपना पहला केस होगा जब हम धीरे धीरे इसकी स्पीड को बढ़ाने की कोशिश करेंगे. एंड बिकॉज ऑफ दैट, अगर हम यहाँ पर साफ्ट की बात करें, तो साफ्ट के ऊपर तो जो लोड लग रहा था डब्लू, दैट इज गोइंग टू बेट इट सेंटर ओनली, बिकॉज द साफ्ट इज बियरिंग द लोड, है ना. बट उसके रेस्पेक्ट में जो हमारी रिएक्शन होगी ऑन द बियरिंग, दैट विल शिफ्ट नाउ हेयर. ओके, एंड वो किधर शिफ्ट हो जाएगी, बिकॉज द टचिंग पॉइंट इज डिफरेंट, तो टचिंग पॉइंट पर जाके उसको एक रिएक्शन वहाँ पे मिलने वाला है. आर एन इज गोइंग टू बी देर, राइट. एंड सिमिलरली देर इज गोइंग टू बी सम फ्रिक्शनल फोर्स ऑल्सो, सम फ्रिक्शनल फोर्स इज गोइंग टू गेट जनरेट ओवर देर, और उन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा दैट इज गोइंग टू बैलेंस द डब्लू रिएक्शन हेयर. ओके, उन दोनों का रिजल्टेंट हमने यहाँ पे जाके डब्लू को बैलेंस कर देगा, तो देर इज गोइंग टू बी ए रिएक्शन रिजल्टेंट ओवर हेयर. ठीक है, तो लेट्स से मैं इसका डायरेक्शन कहीं बना देता हूँ. दिस इज द क्लॉकवाइज रोटेशन डायरेक्शन. ओके, नाउ इफ आई लुक एट द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन इन दिस पर्टिकुलर केस, सो आई विल फाइंड दैट प्रेशर विल इंक्रीज फ्रॉम द एटमोस्फेरिक प्रेशर. ओके, तो एटमोस्फेरिक प्रेशर इज नॉट गोइंग टू बी देर एनी मोर. ठीक है, प्रेशर मस्ट हैव इंक्रीज नाउ, और उसकी जो इंक्रीज वैल्यू होगी, प्रेशर इज गोइंग टू फॉलो सम सॉर्ट ऑफ दिस प्रोफाइल, राइट. इंक्रीज हो गया अपना जो प्रेशर है, and it is more near the contact point, that also we have to remember.
बट जो डिफरेंस है वो उतना ज़्यादा नहीं है जितना ज़्यादा हम लोग सोचते हैं, जितना ज़्यादा अपने वो एक्सपेक्टेड है उसका. सो नाउ व्हाट विल हैपन, प्रेशर ऑफ दिस इज इंक्रीज. ओके, नाउ इफ आई फर्दर इंक्रीज द आरपीएम ऑफ माई शाफ्ट, इट इज स्टिल रोटेटिंग इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन ओनली, एंड बिकॉज ऑफ दैट हाई आरपीएम इट विल शिफ्ट टू द लेफ्ट साइड एंड देयर विल कम ए लिफ्टिंग कंडीशन ओवर हेयर. ओके, सो वी आर टॉकिंग अबाउट द केस वेन इट विल स्टार्ट जस्ट लिफ्टिंग फ्रॉम इट्स द मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट बिटवीन द शाफ्ट एंड द बियरिंग, इट जस्ट अबाउट टू ब्रेक ऑफ. ओके, दोनों का जो मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट हो जस्ट छूटने ही वाला है, ठीक है, उस केस की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं. सो नाउ जो अपना लोड है शाफ्ट के ऊपर दैट इज स्टिल डब्ल्यू. ओके, इसका रोटेशन स्टिल क्लॉकवाइज ओनली, बट बिकॉज द मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट इज अबाउट टू गो ऑफ, या फिर वी कैन से इट इज जस्ट वियरिंग ऑफ, तो आर एन की जो वैल्यू होगी दैट इज गोइंग टू बी जीरो ओवर हियर. ओके, जस्ट जो उनका जस्ट लिफ्ट की जब कंडीशन है कि मींस देर इज नो नॉर्मल रिएक्शन बिकॉज देर इज नो कॉन्टैक्ट बिटवीन द टू ऑफ देम. ओके, एंड इफ आई टॉक अबाउट द प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन हियर, ओके, द प्रेशर ऑफ द लुब्रिकेंट बिटवीन माई शाफ्ट एंड द बियरिंग, तो दैट मस्ट हैव इंक्रीज इवन फर्दर. ओके, तो उसका जो अगर हम बात करेंगे तो वैल्यू वुड हैव बीन इंक्रीज इवन मोर. तो दिस सॉर्ट ऑफ प्रोफाइल इट इज गोइंग टू फॉलो नाउ. ठीक है, ये अपना हो जाएगा, तो आई कैन से दैट पी थ्री इज मोर देन पी टू विच इज मोर देन पी एटमोस्फेरिक. ओके, बिकॉज वी हैव इंक्रीज द रोटेशनल स्पीड हियर. नाउ इफ आई टेक माई रोटेशनल स्पीड टू मैक्सिमम पॉसिबल, ओके, बिकॉज द जस्ट लिफ्ट कंडीशन हैज बीन पास्ड हियर. ओके, नाउ द शाफ्ट विल लिफ्ट ऑफ, लिफ्ट ऑफ एंड देर विल बी नो मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट, बट देर विल बी सम एक्सेंट्रिसिटी बिटवीन शाफ्ट एंड द बियरिंग. ओके, सो हेयर आई एम हैविंग एन मैक्सिमम द स्पीड एट विच वी वॉन्ट टू वर्क. ओके, द स्पीड एट विच द शाफ्ट इज सपोज टू रोटेट. सो नाउ सिंस देर इज नो मेटल टू मेटल कॉन्टैक्ट एंड देयर सेंटर्स आर लिटिल एक्सेंट्रिक टू ईच अदर, ठीक है, तो दोनों के अगर हम सेंटर की बात करें, दिस इज माई शाफ्ट का सेंटर. ओके, और यहाँ पे अगर बियरिंग के सेंटर की बात करें तो लेट्स से यहाँ कहीं बियरिंग का सेंटर है. ओके, बोथ ऑफ देम आर ऑफ फ्रॉम ईच अदर, ठीक है, दोनों के दोनों एक दूसरे से ऑफ हैं. सो व्हाट आई कैन से फ्रॉम हियर, इफ आई लुक एट द प्रेशर प्रोफाइल नाउ, अगर हम लोग यहाँ पे प्रेशर प्रोफाइल की बात करेंगे तो उसके लिए यहाँ पे वी डिफाइन सर्टेन थिंग्स. ठीक है, दिस इज द लाइन ऑफ सेंटर्स, द लाइन विच इज कनेक्टिंग बोथ द सेंटर्स. ओके, इट विल बी नोन एज लाइन ऑफ सेंटर्स, मीन्स माई लाइन ऑफ बियरिंग एंड द. ओके, सो द मैक्सिमम प्रेशर इज गोइंग टू गेट डेवलप्ड हियर. ओके, सो वट एग्जैक्टली इज हैपनिंग नाउ दैट एज द स्पीड ऑफ शाफ्ट इंक्रीजेज प्रेशर ऑफ लुब्रिकेंट ऑल्सो इंक्रीजेज एंड दिस लिक्विड लुब्रिकेंट इज कन्वर्टेड इन टू ए स्टिकी फिल्म. ओके, सो दैट इज अवर फर्स्ट स्टेप नाउ, दैट लिक्विड लुब्रिकेंट इज गोइंग टू एक्ट एज ए स्टिकी फिल्म, स्टिकी फिल्म इट इज गोइंग टू मेक ऑन द बियरिंग वेन दिस लुब्रिकेंट एंटर फ्रॉम वाइडर स्पेस टू द नैरो स्पेस. ओके, सो वी आर टॉकिंग अबाउट दिस स्पेस, सो वेन दिस लुब्रिकेंट इज एंटरिंग फ्रॉम दिस वाइडर स्पेस टू दिस नैरो स्पेस. ओके, द प्रेशर ऑफ लुब्रिकेंट बिकम्स मैक्सिमम एंड दिस फेनोमेना फॉर लुब्रिकेंट इज नोन एज द वेजिंग एक्शन. ठीक है, और यहाँ पे अपना क्या हो जाता है, वेजिंग एक्शन होता है. वेजिंग एक्शन का मीनिंग क्या है, मतलब वेज की तरह ये चीज़ इसके लिए एक्ट कर रही होगी. सो सिंस द एरिया इज रिड्यूसिंग फॉर द लुब्रिकेंट इट्स प्रेशर इज इंक्रीजिंग ओवर देयर. ठीक है, एंड दैट सेम थिंग इज ऑल्सो नोन एज डायनामिक एक्शन. तो यहाँ पे जाके अपना लुब्रिकेंट का डायनामिक एक्शन होने वाला है एंड द हाई प्रेशर इज रेस्पॉन्सिबल फॉर द लिफ्ट ऑफ द शाफ्ट. ओके, एंड बिकॉज ऑफ दैट हाई प्रेशर ऑफ द लुब्रिकेंट द शाफ्ट इज गेटिंग लिफ्टेड फ्रॉम द कॉन्टैक्ट. ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे एक दो चीज़ों की बात करें कि कौन कौन सी, मतलब अलग अलग जो टर्मिनोलॉजी यहाँ पे ऐड हो जाती है दोनों के बीच में, तो द सेंट्रल डिस्टेंस बिटवीन दीज टू. ओके, यानी कि द डिस्टेंस बिटवीन सेंटर ऑफ शाफ्ट एंड बिटवीन द सेंटर ऑफ बियरिंग दैट इज नोन एज एक्सेंट्रिसिटी. ठीक है, इसको हम लोग यहाँ पे बोलते हैं ई एंड ई इज अवर एक्सेंट्रिसिटी. तो दोनों के सेंटर्स के बीच का जो डिस्टेंस है दैट इज अवर एक्सेंट्रिसिटी एंड द मिनिमम फिल्म थिकनेस ओवर हेयर. ओके, मीन्स द पॉइंट एट विच आई एम गेटिंग ए मिनिमम फिल्म थिकनेस, राइट, दैट विल बी नोन एज अवर
H naught, we denote it by H naught, and H naught is our minimum film thickness. Okay, now if I want to know कि मेरा प्रेशर का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे कैसे होगा, तो आई एम गोइंग टू गेट ए मैक्सिमम प्रेशर एट सम पॉइंट ऑफ इट, ठीक है, और बाकी अपना वेजिंग एक्शन इधर में हो चुका होगा. ओके, सो द प्रेशर प्रोफाइल इज गोइंग टू फॉलो समथिंग लाइक दिस. इफ आई मेक द प्रेशर प्रोफाइल ओवर हियर नाउ लाइक दिस, आई एम गोइंग टू गेट द प्रेशर प्रोफाइल. ठीक है, तो ये अपना हो जाता है यहाँ पे प्रेशर का डिस्ट्रीब्यूशन. कहीं ना कहीं पे अपने को यहाँ पे पी मैक्सिमम मिलेगा, ठीक है, और अपने को कुछ ना कुछ यहाँ पे एच नॉट मिल रहा होगा, मिनिमम थिकनेस, विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंक्रीमेंट ऑफ द प्रेशर एंड हैंस द लिफ्ट ऑफ द साफ्ट. ठीक है, उसके लिए जो चीज़ रिस्पॉन्सिबल है, एंड बेस्ड अपॉन दीज फ्यू वैल्यूज, लेट्स से दिस इज माई पी मैक्सिमम. ओके, एंड पी मैक्सिमम विल बी एट सम थीटा वैल्यू, राइट, कुछ ना कुछ थीटा वैल्यू के ऊपर वो होगा. वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट दैट दो. सो वी डिफाइन सर्टेन न्यू पैरामीटर ओवर हियर, एंड द पैरामीटर इज नोन एज द क्लियरेंस रेशियो. ओके, सो द क्लियरेंस रेशियो वुड बी, इफ आई से डायमेट्रिकल क्लियरेंस रेशियो. ओके, यानी कि वी आर टेकिंग द रेशियो ऑफ द क्लियरेंस विद डायमीटर. ठीक है, यानी कि दैट इज अवर सी डिवाइडेड बाई डी, और सी की वैल्यू क्या है यहाँ पे, सी इज माई डायमेट्रिकल क्लियरेंस, यानी कि डी वन माइनस डी डिवाइडेड बाई डी. डी वन वॉज अवर बियरिंग रेडियस एंड डी वॉज अवर साफ्ट रेडियस. सो दैट इज हाउ वी डिफाइन द क्लियरेंस रेशियो ओवर सी डिवाइडेड बाई डी. नाउ एज माई सी इंक्रीजेज, हीट जनरेशन विल रिड्यूस. ओके, अगर क्लियरेंस की वैल्यू ज़्यादा होगी तो बिकॉज ऑफ हायर क्लियरेंस देर इज गोइंग टू बी लोअर फ्रिक्शन. ओके, तो एज सी इंक्रीजेज माई हीट जनरेशन इज गोइंग टू रिड्यूस. क्यों रिड्यूस हो रहा है, क्योंकि मेरे वहाँ पे फ्रिक्शन कोएफिशिएंट की फ्रिक्शन की वैल्यू वहाँ पे कम हो जाएगी. ठीक है, और आई कैन से माई पावर लॉस इज रिड्यूसिंग हियर नाउ. ठीक है, बिकॉज हीट इज रिड्यूसिंग, सो माई पावर लॉस इज रिड्यूसिंग. ओके, एंड द लोड कैरिंग कैपेसिटी विल ऑल्सो रिड्यूस हियर. ठीक है, तो ये एक चीज़ यहाँ पे अपने को एक बैलेंस बनाना होता है. तो बिकॉज सी हैज इंक्रीज, सो द लोड कैरिंग कैपेसिटी विल ऑल्सो रिड्यूस. नाउ दैट वी आर गोइंग टू डिजाइन दिस थिंग्स, कि हाउ मच क्लियरेंस वी नीड टू हैव, हाउ मच पावर लॉस वी कैन अलाउ इट. ओके, फॉर ए गुड बियरिंग वी से दैट सी बाई डी इज ऑलमोस्ट फ्रॉम 0.001 टू 0.002, सो दैट मच ऑफ द क्लियरेंस वी कैन अलाउ इन इट फॉर ए नॉर्मल वर्किंग ऑफ द जर्नल बियरिंग. ठीक है, नाउ हेयर इफ यू टॉक अबाउट द लेंथ ऑफ जर्नल बियरिंग ऑल्सो, यानी कि अगर हम एल का और डी के बारे में बात करें, सो वी डिफाइन समथिंग नोन एज एल डिवाइडेड बाई डी, एंड दिस इज दिस रेशियो वी यूज फ्रीक्वेंटली इन ऑर्डर टू डिसाइड वेदर अवर बियरिंग इज ए शॉर्ट बियरिंग और ए लॉन्ग बियरिंग. ठीक है, तो अगर एल बाई डी की वैल्यू लेस देन वन हो गई, यानी कि लेंथ इज लेसर देन द डायमीटर, देन इट विल बी नोन एज शॉर्ट बियरिंग. ओके, उसको हम लोग बोल देंगे शॉर्ट बियरिंग. अगर ये दोनों वैल्यूज एक दूसरे के बराबर हो गए तो दैट विल बी नोन एज स्क्वायर बियरिंग. ओके, उसको हम लोग स्क्वायर बियरिंग बोलेंगे. एट द सेम टाइम इफ इट इज मोर देन वन दैट विल बी नोन एज लॉन्ग बियरिंग. तो दैट इज जस्ट द डेजिग्नेशन ऑफ द बियरिंग विद रिस्पेक्ट टू द एल बाई डी रेशियो. ओके, एंड if l is reducing the leakage of lubrication will increase, hai na, kyunki agar length kam hogi to usko confine karne ke liye kam space milega lubricant ko, so the leakage will increase and the effective lubricant will reduce. That will mean ki hamara jo power loss hai wo increase ho gaya. theek hai, to agar mera l reduce ho raha hai to I can say the lubrication will reduce basically. okay, lubrication will reduce because of which the power loss is going to increase. okay, power loss is going to increase over here and we cannot carry more load then, hai na, agar zyada power loss hoga apne us cheez ki wajah se to hum log zyada us pe load carry nahi kar payenge. so typically we keep the l by d ratio from 1 to 2, yani ki 1 aur 2 ke beech mein hi hum log l by d ratio ki value rakhte hain. and if l is टू हाई, ये तो हमने बोल दिया कि अगर एल काफ़ी कम हो गया तो उससे क्या प्रॉब्लम होगी. इफ़ एल इज़ वेरी हाई, अगर एल की वैल्यू जो है अपनी बहुत ज़्यादा हमने बढ़ा दी है तो वहाँ पे फिर क्या प्रॉब्लम हो जाएगी, देर इज़ गोइंग टू बी प्रॉब्लम्स ऑफ अलाइनमेंट.
So there are going to be alignment issues with this. Okay, so that is why we need to keep our L by D ratio also to certain specific limits. Specified limits hote hain L by D ratio ke liye bhi. Theek hai, ab yahan pe if it, okay, so when we talk about hydrostatic lubrication, so as the name suggests, it is basically about the static condition or the stationary condition mainly. Theek hai, to yahan pe jo dono ke beech mein gap maintain kiya jata hai, the gap between shaft and the bearing, that is maintained by a external pressure. Okay, so externally hum log pressurized lubrication uske andar dalte hain with the help of a pump, and that pressure helps in lifting the shaft. Okay, so okay, so now let's talk about the differences between the hydrodynamic and a hydrostatic lubrication. Okay, so we have set certain parameters on which we are going to differentiate these two. Okay, so sabse pehla parameter apna lubricant supply. So at what pressure do we supply the lubricant to a hydrodynamic bearing? So that will be P atmospheric. Atmospheric pressure pe hum log usko supply karte hain, because of the speed it gets developed into P maximum, wedging action wagera hota hai. But in case of hydrostatic bearing we use increased pressure. Okay, we already supply the pressure, already supply the lubricant at increased pressure only. Theek hai, then the pressure increment in case of hydrodynamic bearing, it takes place because of the wedge action or the dynamic action. Okay, that is the main reason behind why the pressure increment is taking place to lift the shaft. And in case of hydrostatic condition and in case of hydrostatic lubrication, the pressure increases because of external pump that we are using with it. Okay, now third one is the eccentricity between shaft and bearing. So in case of hydrodynamic bearing, there will be eccentric motion. Okay, the motion is going to be eccentric between these two, but hydrostatic it will be concentric. There won't be any eccentricity between the shaft and the bearing. Okay, kyunki hum log external pressure apply kar rahe hain and the condition is almost stationary, that is why there won't be any eccentricity between these two. The metal to metal contact in case of a hydrodynamic bearing will be lost at higher speed. Okay, so at very high speed only the metal to metal contact is going to vanish from it, but in case of a hydrostatic it will be vanished at the stationary condition or at lower speeds. Low speed ke upar hi unke beech mein koi metal to metal contact nahi rahega dono mein. Then if you talk about the starting torque, then in case of a hydrodynamic bearing the starting torque is going to be high. Why will it be high? Because there is going to be huge frictional resistance from the lubrication to create that wedging action, and that is why the starting torque will be higher here. But in case of hydrostatic, the starting torque is going to be low because we are already supplying the pressurized lubrication there. The lubrication cost in case of hydrodynamic is going to be less because there is no external device, there is no external pump that we use to increase the pressure. But in case of hydrostatic, the cost is going to be higher for the lubrication. Okay, now if you talk about the applications mainly, so as we have been discussing from the starting itself, the hydrodynamic bearings we use at higher speeds. Okay, and usually high speed application means low load, usually, not always. So the application of a hydrodynamic loading would be for low load, ya fir medium load we can say, and high speeds. ओके, तो ऐसी जो कंडीशन होंगी वहाँ पे हम लोग हाइड्रोडायनामिक लुब्रिकेशन यूज़ करते हैं. एंड इन अपोजिट केस, यानी कि हाई लोड एंड लो स्पीड, तो जब ना हाई लोड या फिर लोअर स्पीड वाला जो केस होगा, देयर वी आर गोइंग टू यूज़ द हाइड्रोस्टेटिक बियरिंग. ओके, नाउ इफ वी टॉक अबाउट द बेसिक एप्लीकेशन, आई मीन कहाँ कहाँ पे किस किस इंडस्ट्री में या फिर कौन सी मशीन में इनको यूज़ किया जाता है. ठीक है, तो हाइड्रोडायनामिक्स आर बेसिकली यूज इन आईसी इंजन्स, आईसी इंजन क्रैंकशाफ्ट. ओके, सो आईसी इंजन के अंदर इसको यूज़ करेंगे मेनली. ठीक है, आईसी इंजन के क्रैंकशाफ्ट में. ठीक है, स्टीम या फिर गैस टर्बाइन के पीछे इलेक्ट्रिक मोटर, क्योंकि इनका स्पीड हाई रहता है बट इनके ऊपर लोड इतना हाई नहीं होता. ठीक है, और मे बी स्टीम टर्बाइन. ठीक है, दीज प्लेसेज वी यूज़ द hydrodynamic lubrication. And in case of the heavy machinery, heavy machinery like maybe a vertical turbo generator, okay, or maybe a large size concrete machine, maybe a ball mill, there we use the hydrostatic condition. Okay, so maybe some ball mill, okay, maybe some vertical turbo generator, okay, there we use the
hydrodynamic ones. Okay, so this is our main difference between hydrodynamic and hydrostatic lubrication. Okay, so now let's discuss about the terminology that we use in case of a journal bearing. In fact, we usually talk about the hydrodynamic journal bearing only. Okay, so here the case that we are considering, I have already told you two things. One about the eccentricity, so the center to center distance of the shaft and bearing, there will be some eccentricity, and then another term which is the H0 that we use, which is minimum film thickness. Okay, so as my speed increases, okay, if the N value increase for the shaft, my H0 value will increase. Okay, because initially there was no film thickness, the metal to metal contact was there, but because of higher speed there is going to be some wedge action and H0 will start increasing, and as the H0 increases, the eccentricity value will reduce. Okay, E value will reduce because uske zyada pass mein jane ki koshish karega wo. Okay, and at the same time when my W will increase, W means the load that is being applied on the shaft, जो वर्टिकल लोड है वो जैसे जैसे अपने इंक्रीज होगा तो उसकी वजह से मेरा एच का वैल्यू रिड्यूस होगा, है ना, फिल्म थिकनेस विल रिड्यूस, बिकॉज अगर ज़्यादा लोड होगा तो कम फिल्म थिकनेस बनेगा ना, क्योंकि उसको दबा देगा, वो प्रेस कर देगा, एंड देयर माय एक्सेंट्रिसिटी विल इंक्रीज. ठीक है, ये इनके बीच में एक बेसिक सा रिलेशन होता है सब चीज़ों के बीच में. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द विस्कोसिटी, व्हाट विल हैपन विद विस्कोसिटी, सो एज माय विस्कोसिटी इंक्रीजेज, ओके, बिकॉज ऑफ विस्कोसिटी द लुब्रिकेटिंग इफेक्ट इज गोइंग टू इंक्रीज. लुब्रिकेटिंग इफेक्ट इज गोइंग टू इंक्रीज मीन्स माई फिल्म थिकनेस विल इंक्रीज बेसिकली. ओके, सो द एच वैल्यू या फिर एच नॉट वैल्यू इज गोइंग टू इंक्रीज एंड द एक्सेंट्रिसिटी वैल्यू विल रिड्यूस. ओके, तो दिस इज अवर इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप, मीन्स दिस कैन बी आस्क्ड ऑल्सो. नाउ इफ यू टॉक अबाउट टेम्परेचर, तो टेम्परेचर इंक्रीज करने से क्या होगा, सो इट इज़ वेरी सिंपल, अगर टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो विस्कोसिटी रिड्यूस हो जाएगी, है ना, तो ऊपर वाला इफेक्ट जस्ट उल्टा हो जाएगा, तो माई विस्कोसिटी विल रिड्यूस. विस्कोसिटी इज वी आर रिप्रेजेंटेड बाई जेड हेयर, तो विस्कोसिटी कम होगी तो एच कम होगा, एच कम होगा तो मेरा एक्सेंट्रिसिटी की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी. ठीक है, एंड हाउ एग्जैक्टली वी आर डिफाइनिंग द एक्सेंट्रिसिटी, तो अगर मैं इस लाइन के अलॉन्ग देखता हूँ, द स्ट्रेट लाइन दैट आई हैव मेड हेयर, ओके, तो अगर मैं इस पूरी लाइन की बात करूँ यहाँ पर, तो आई कैन से इन ऑर्डर टू डिफाइन द एक्सेंट्रिसिटी दैट ई प्लस आर प्लस एच नॉट, ओके, आर इज वॉट अ साफ्ट रेडियस हेयर इज इक्वल टू हाउ मच इज दैट आर वन, आर वन के बराबर है, राइट, टोटल अपनी साफ्ट रेडियस मिला के प्लस एक्सेंट्रिसिटी मिला के प्लस फिल्म थिकनेस मिला के इट इज गोइंग टू बी इक्वल टू अवर बियरिंग रेडियस, राइट, और यहीं से मैं इसको बोल सकता हूँ दैट ई इज इक्वल टू आर वन माइनस आर माइनस एच नॉट. ठीक है, सिंपल है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, एंड वी हैव ऑलरेडी सेड कि जो अपना आर वन माइनस आर वैल्यू है दैट इज़ अवर रेडियल क्लियरेंस. ओके, इसको हम लोग बोलते हैं रेडियल क्लियरेंस. सिमिलरली अगर हम डी वन माइनस डी बोल देंगे तो देट विल बी अवर डायमेट्रिकल क्लियरेंस, एंड दिस वी रिप्रेजेंटेड बाई सी वन, दिस वी रिप्रेजेंटेड बाई सी, एंड सी इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ सी वन, राइट, जो अपना डायमेट्रिकल क्लियरेंस है विल बी डबल ऑफ द रेडियल क्लियरेंस. अगर उस चीज़ को मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँ तो ए इज इक्वल टू सी सी वन माइनस एच नॉट, दैट विल बी द वैल्यू ऑफ ई, एंड दैट सेम कैन ऑल्सो बी रिटन एज सी बाई टू माइनस एच नॉट. ठीक है, ये अपना हो गया एक्सेंट्रिसिटी का रिलेशनशिप. ठीक, यूजुअल जो जनरल अपना केस है उसके अंदर हम एक्सेंट्रिसिटी को इस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं. ठीक है, नाउ बेस्ड अपॉन दिस वी डिफाइन समथिंग नोन एज एक्सेंट्रिसिटी रेशियो. ओके, तो यहाँ पे एक एक्सेंट्रिसिटी का रेशियो डिफाइन किया जाता है, एंड दैट सेम एक्सेंट्रिसिटी रेशियो इज ऑल्सो नोन एज एटीट्यूड ऑफ द बियरिंग. ठीक है, इसको एटीट्यूड भी हम लोग बोलते हैं, एंड एप्सिलॉन से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है एटीट्यूड को. ठीक है, इट इज डिफाइंड एज द रेशियो ऑफ एक्सेंट्रिसिटी टू रेडियल क्लियरेंस, दिस इज इंपॉर्टेंट है. ओके, रेडियल क्लियरेंस के साथ हम इसको डिफाइन करते हैं, तो सॉरी, अवर एटीट्यूड वैल्यू इज गोइंग टू बी इक्वल टू एक्सेंट्रिसिटी डिवाइडेड बाई रेडियल क्लियरेंस. ओके, एंड दैट आई कैन से एक्सेंट्रिसिटी हमने क्या था सी बाई टू माइनस एच नॉट डिवाइडेड बाई सी वन की जगह क्या है सी बाई टू ही है, तो दैट विल बी इक्वल टू वन माइनस टू एच नॉट डिवाइडेड बाई सी. ठीक है,
So that is our attitude or eccentricity ratio. That is how we define the eccentricity ratio. Okay. Bearing clearance ki hum log baat kar chuke hain. There are two types of clearance, radial clearance and a diametrical clearance. ठीक है, तो उनके बेस पे we define something known as clearance ratio. Okay, तो एक clearance ratio is there. Clearance ratio का मतलब क्या है? How much is the clearance with respect to diameter or with respect to radius के respect में, दोनों के respect में we can define it. And actually clearance ratio is defined in both ways. Either we can say C divided by D. So that would be our clearance to diameter ratio. Or I can say diameter to clearance ratio. Diameter to clearance ratio. So yahan pe hum log isko kaise define kar denge? Ulta kar denge basically, yani ki D divided by C. So ye apne ko dekhna padega ki uski value ko dekh ke feel ho jayega ki wo D by C de rakha hai ki C by D de rakha hai. Okay? Dono mein se kisi bhi ek tarike se define kiya ja sakta hai usko. Similarly रेडियस के टर्म्स में भी डिफाइन कर सकते हैं, है ना. तो अगर हम रेडियल की बात करेंगे तो इट कैन आइदर बी अवर सी वन डिवाइडेड बाई आर. ठीक है, जो कि दोनों की वैल्यू सेम है, यानी कि सी बाई डी इज इक्वल टू सी वन बाई आर ओनली. ओके, और इसको जब हम बोलेंगे तो दिस विल बी नोन एज रेडियस टू क्लियरेंस रेशियो. ओके, तो रेडियस टू क्लियरेंस रेशियो की हम बात करेंगे तो आर टू सी वन, आर डिवाइड बाई सी वन, दोनों की वैल्यू सेम ही होगी, यानी आर बाई सी वन बोल दो चाहे डी बाई सी बोल दो. ठीक है, दैट इज सेम ओनली. नाउ इफ वी डिस्कस अबाउट द वैल्यूज ऑफ दिस सी बाई डी, सी बाई डी के जो वैल्यू की कुछ रेंज हम यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि कितने से कितनी होनी चाहिए, तो एक्चुअली सी का इफेक्ट क्या है, क्लियरेंस का इफेक्ट क्या है. ठीक है, तो एज सी वैल्यू इंक्रीजेस, ओके, जैसे अपना क्लियरेंस का वैल्यू इंक्रीज होगा तो माई सी बाई डी रेशियो विल इंक्रीज, राइट, सी बाई डी रेशियो इंक्रीज. एंड हायर क्लियरेंस, फॉर ए हायर क्लियरेंस आई कैन से माई वेजिंग एक्शन इज हायर. ओके, तो मोर वेजिंग एक्शन हेयर, है ना. तो मोर वेजिंग एक्शन का मतलब क्या हो गया, लेस फ्रिक्शन इज गोइंग टू बी देयर, एंड लेस फ्रिक्शन यानी कि पावर लॉस विल रिड्यूस हेयर. ओके, तो पावर लॉस अपना यहाँ पे कम हो जाएगा, बट एट द सेम टाइम जो उसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी है वो भी कम होती है यहाँ पे हायर क्लियरेंस की वजह से. ठीक है, सिमिलरली इफ आई रिड्यूस द क्लियरेंस तो सारे इफेक्ट उल्टे हो जाएंगे, है ना, यानी कि सी बाई डी अपना कम होगा तो लेसर वेजिंग होगा जिसकी वजह से मेरा पावर लॉस इंक्रीज होगा, बट मैं डब्ल्यू विल ऑल्सो इंक्रीज, है ना, क्लियरेंस कम है मतलब डब्ल्यू ज़्यादा है, उस तरीके से इसको देखा जा सकता है. तो लोड कैपेसिटी इज हायर देयर, सो दैट इज व्हाई आई नीड टू स्ट्राइक ए बैलेंस बिटवीन पावर लॉस and the W, यानी कि लोड कैरिंग कैपेसिटी में बेसिकली. सो हम यहाँ पे C by D की वैल्यू को स्टैंडर्ड के तरीके से अगर देखेंगे तो 0.001 से लेके वी कीप C by D टिल 0.002. ठीक है, ये अपने यूजुअल कन्वेंशन होता है कि C by D की वैल्यू को इस रेंज में अपने को यूज करना है. फाइन, नाउ सिमिलरली देर विल बी समथिंग नोन एज L by D रेशियो फॉर द शाफ्ट. ओके, तो L by D रेशियो क्या होता है, एल बाई डी का मतलब है लेंथ ऑफ द जर्नल टू द डायमीटर ऑफ द शाफ्ट का, इनका रेशियो कितना है दोनों का. ओके, और एल बाई डी वन भी बोल सकते हैं हम इसको, यानी कि एल बाई डी वन यानी कि अपना बेयरिंग का रेशियो के हिसाब से हम लोग देख सकते हैं. ठीक है, तो देयर वी डिफाइन इट इन थ्री डिफरेंट कैटेगरीज. वन, इट विल बी अगर हमारा एल बाई डी जो है इट इज़ लेस देन वन तो हम उसको बोलेंगे शॉर्ट बेयरिंग. ओके, इसको शॉर्ट बेयरिंग के नाम से जानते हैं. इफ एल बाई डी इज इक्वल टू वन तो उसको हम लोग बोलते हैं स्क्वायर बेयरिंग. ठीक है, स्क्वायर बेयरिंग हो जाएगा वो. एंड इफ माई एल बाई डी इज मोर देन वन तो उसको हम लोग बोलते हैं लॉन्ग बेयरिंग. ठीक है, तो अगेन अगर बेयरिंग मेरी छोटी होगी तो वहाँ पे क्या होगा, लीकेज बढ़ जाएगा, लीकेज विल इंक्रीज अगर छोटी बेयरिंग होगी तो. और अगर बेयरिंग बड़ी होगी तो मेरे को बैलेंसिंग में इशू आएगा, बैलेंसिंग विल डिस्टर्ब, है ना, बैलेंसिंग मेरी ख़राब हो जाएगी. तो अगेन आई नीड टू स्ट्राइक ए बैलेंस बिटवीन लेंथ टू डायमीटर रेशियो हेयर, एंड दैट इज द रीजन दैट वी कीप अवर एल बाई डी रेशियो बिटवीन ए रेंज ऑफ 1 to 2. ठीक है, तो अपना जो एल बाई डी होता है
यूजली वन से लेकर टू तक हम रखते हैं, यूजली इतना होता है, बाकी ऊपर नीचे तो हो ही सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि हमारे पास में स्पेस कितना अवेलेबल है, ठीक है, तो उसके हिसाब से उसको कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो दैट वॉज द बेसिक टर्मिनोलॉजी रिगार्डिंग द अवर रेडियल बियरिंग या फिर जनरल बियरिंग, ठीक है। यहाँ पे एक और चीज़ की हम लोग लास्ट बात करते हैं, दैट इज़ बियरिंग प्रेशर। बियरिंग प्रेशर क्या होता है, ठीक है, तो वी हैव डिस्कस्ड दिस वर्डिंग यूज इन प्रीवियस वीडियोज ऑल्सो कि बियरिंग का मतलब क्या होता है। बियरिंग यानी कि जो अपना प्रोजेक्टेड एरिया जो होता है उसमें जितना स्ट्रेस डेवलप होता है दैट वी कॉल एज बियरिंग प्रेशर या फिर बियरिंग स्ट्रेस या फिर क्रशिंग स्ट्रेस की जब हम लोग बात करते थे, ठीक है। तो सेम थिंग विल बी यूज्ड हेयर ऑल्सो, ओके। तो उसका मतलब क्या है कि जो मेरा बियरिंग प्रेशर होगा पी इंड्यूस्ड इज गोइंग टू बी इक्वल टू वट एवर इज द लोड इज देयर डिवाइडेड बाई प्रोजेक्टेड एरिया, ओके। तो वो लोड जितने भी एरिया के ऊपर लग रहा है मैं उसका प्रोजेक्शन ले लूँगा, ठीक है। तो अगर मैं बियरिंग के लिए बात करता हूँ तो दिस वॉज माई सॉफ्ट, लेट से मतलब ये अपना जो है जर्नल है बेसिकली जिसके ऊपर मेरे यहाँ पे लोड लग रहा है डब्लू का, ओके। तो ये डब्लू का जो प्रोजेक्टेड एरिया होगा वो प्रोजेक्टेड एरिया कैसा होगा, दैट प्रोजेक्टेड एरिया इज गोइंग टू बी ए रेक्टेंगल है, राइट। रेक्टेंगल अपने को मिलेगा उसके प्रोजेक्शन में अगर हम देखेंगे तो, सो दैट इज व्हाई वी यूज दिस रेक्टेंगल एरिया टू कैलकुलेट द बियरिंग प्रेशर, ओके। और इसकी वैल्यू कितनी है, दिस लेंथ इज डी और ये लेंथ हमने क्या है एल के बराबर है, तो पी इंड्यूस्ड इज इक्वल टू डब्लू डिवाइडेड बाई डी इन टू एल, ठीक है। ये अपना होता है बियरिंग प्रेशर और हम लोग इसी की बात करते हैं जो यूजुअली अपना पी मैक्सिमम वगैरह वो सब बोलते रहते हैं वो यहीं से आता है, ठीक है। नाउ हेयर दिस पी इंड्यूस हैज टू बी लेस देन इक्वल टू पी परमिसिबल, जो अपना यूजुअल केस होता है परमिसेबल वैल्यू से कम होना चाहिए, तो डब्ल्यू मैक्सिमम और द लोड कैरिंग कैपेसिटी और द स्ट्रेंथ ऑफ जनरल बियरिंग कैन बी गिवन एज एल इंटू डी इंटू पी परमिसिबल, ठीक है। ये हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं विद रेस्पेक्ट टू जनरल बियरिंग, ठीक है। और एट द सेम टाइम इफ आई टॉक अबाउट द पावर लॉस, तो पावर लॉस होता क्या एग्जैक्टली, पावर लॉस इज अपना जितना भी फ्रिक्शनल टॉर्क होगा इंटू ओमेगा कर देंगे, राइट, दैट विल बी माय पावर लॉस। और फ्रिक्शनल टॉर्क यहाँ पे निकालते हैं हम लोग म्यू डब्ल्यू आर एंड इंटू ओमेगा इसके हेल्प से, तो दैट इज माय पावर लॉस, इट कैन ऑल्सो बी रिटर्न एज म्यू डब्ल्यू इंटू वी, ठीक है। ये रिलेशनशिप कैसे आती है दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन अवर नेक्स्ट वीडियो, ओके। तो इस वीडियो में फिलहाल सिर्फ इतना ही रखेंगे, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द hydrodynamic, hydrostatic cases and the general terminology that we use for any general bearing, ठीक है। अगले वीडियो में we are going to talk about the friction coefficient, friction circle and Petrov's equation. So अगला जो अपना वीडियो होने वाला that is basically related to friction coefficient only, okay. So thank you for watching the video and best of luck for your exam.